तो गाइस हम लोग मैदान के पास आ गए हैं और हम लोग हो चुके हैं रेडी अभी खेलने के लिए। एक्साइटेड हैं पूरा, तो घुसेंगे अभी। देखिए इधर सब कोई रेडी हो गए हैं। मैच खेल के कैसे लगा? चलिए चलते हैं और मिलते हैं बाजार में। अभी सब लोग जा रहे हैं अपना अपना घर। A few moments later. हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप सबों को स्वागत है आज का न्यू ब्लॉग वीडियो में। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छा हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ अभी। और अभी सुबह सुबह हम लोग को लेके आना पड़ा है बैल बकरी चराने के लिए। जंगल देख सकते हैं। और अभी चराते चराते हम लोग को टाइम हो गया है सुबह का 9:30। और अभी हम लोग घर लेके जा रहे हैं, क्योंकि सुबह में लेके आए थे मिनिमम वही 7 बजे लगभग लेके आए थे चराने के लिए। और चराते चराते इधर पत्ता उत्ता काट दिए थे, देख सकते हैं। बैल बकरी सब खा लिए हैं और अभी लेके जा रहे हैं बैल को, बकरी को लेके घर। चले तो चलिए गाइस, अभी चलते हैं घर। फिर घर जाके हम लोग को करना है ब्रश उरस, खाना उना खाना है। थोड़ा थोड़ा भूख भी लग रहा है। और गाइस हाँ, बता दूं आप लोग को कि आज हम लोग को जाना पड़ेगा मैच खेलने के लिए। कहाँ? इधर दूसरा गांव की तरफ से, क्योंकि वो लोग अपना टीम उतना सक्सेस नहीं है, यानी कि आदमी पूरा टीम नहीं हो रहा है। 2-4 आदमी हैं बोल रहे हैं, तो उधर से थोड़ा हेल्प के लिए जाना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं अभी घर। उसके बाद में क्या होता है, क्या करते हैं, आज का वीडियो पूरा दिखाने का कोशिश करूंगा। ये बैल को देखिए क्या हो गया यार, बिजली करंट। गोरू भाग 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 भाग। यार ये भागता है तो इसको टांग दिया है तो चल ही नहीं पा रहा है। तो ये पीछे पीछे आएगा अभी खेत के लाएगा। तो चलते हैं अभी उधर आगे साइड चले गए हैं सब। डेली भागता है खेती खाने के लिए। यार वाह वाह वाह। तो गाइस हम लोग जंगल की ओर से होते हुए, इधर जंगल से होते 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 हम लोग इधर खेत के लेके आ गए हैं। अभी लेके जा रहे हैं घर की ओर पूरा बैल बकरी सबको। और वही जो डांस कर रहा था वाला बैल छूट गया है पीछे, तो उसको लेने के लिए जा रहा है भाई। खेत के लेके आएगा। तो चलिए हम लोग बाकी इधर है वो सबको लेके चलते हैं घर। तो अभी घर पहुंचा लिए हैं पूरा बैल बकरी सबको, इधर देख सकते हैं। और उधर से आ रही है हम लोग का सोनिया गांधी। तो चलिए गाइस, अभी बैल बकरी सबको पहले बांधते हैं। बैल बकरी सबको अंदर करते हैं, बैल सबको बांधते हैं हम लोग। तो चलिए पहले वो सब काम कर लेते हैं। तो मैंने अभी नहा धोआ कर ब्रश उरस कर अभी खाना उना खा लिया हूँ यार। और अभी चलिए कांटेक्ट करते हैं थोड़ा सा, कौन कौन जाने वाले हैं। जहाँ हम लोग को बुलाया गया है, हम लोग 2 आदमी तो जाने के लिए रेडी हैं, लेकिन उधर से बोला गया है कि 4 आदमी चाहिए बोल के। तो गाइस अभी हम लोग चलते हैं। हम लोग का अभी टाइम हो गया है 11:30 और जाना पड़ेगा जल्दी से। और जल्दी से आना पड़ेगा। आने के बाद में बाजार भी जाना है, कुछ सामान सब खरीदना है, क्योंकि दादी का 13वीं के लिए। तो चलिए फटाफट से चलते हैं अभी और जल्दी से आना पड़ेगा। तो गाइस अभी हम लोग पहुंच गए हैं। इधर हम लोग का एरिया का सीन, इधर से हम लोग का खूंटी जिला समाप्त होता है और इधर बोलिएगा तो इधर सिमडेगा जिला आरंभ होता है। तो हम लोग यहाँ पर पहुँच गए हैं जहाँ पर मोड़ है। और हम लोग का पूरा टीम ये साइड से आएंगे अभी, इसलिए यहाँ पर वेट कर रहे हैं। और हम लोग आए हैं इधर से, जिधर हम लोग का बाइक खड़ी है। तो वो लोग आएंगे फिर जाएंगे, इसलिए वेट किए हैं। तो चलिए
अभी वेट करते हैं कितना देर में वो लोग आते हैं, तब तक वेट करना पड़ेगा यार। और यहाँ पर देखिएगा तो कोयल नदी का पुल दिख रहा है, यही साइड में हम लोग का भी जाना पड़ेगा। तो गाइस चलिए वेट करते हैं अभी फिलहाल, और क्या ही बोल सकते हैं। तो गाइस हम लोग मैदान के पास आ गए हैं और हम लोग हो चुके हैं रेडी अभी खेलने के लिए, एक्साइटेड हैं पूरा। तो घुसेंगे अभी, देखिए इधर सब कोई रेडी हो गए हैं। तो चलिए अभी करते हैं मैच, खेलते हैं, उसके बाद में मिलते हैं आप लोग से। चलते हैं अभी मैदान घुसने के लिए। और ये देखिए हम लोग का आज का टीम पूरा हाँ कर देवे। तो गाइस हम लोग का मैच हो गया है और हम लोग मैच जीत गए, 2-0 की बढ़त बनाकर हम लोग जीत गए हैं। तो चलिए अभी चलते हैं प्राइज लेने के लिए, खस्सी। ए मैच खेल के कैसा लगा? तो गाइस हम लोग को मिल गया है प्राइज, खस्सी देख सकते हैं, इधर लेके आ गए हैं। तो चलिए अभी चलते हैं लेके घर, और जाना पड़ेगा अभी लोहागड़ा बाजार। चलिए चलते हैं और मिलते हैं बाजार में। अभी सब लोग जा रहे हैं अपना अपना घर। चलिए सो गाइस अभी घर पहुंच गए हैं, अभी फिर जाना पड़ेगा हम लोग को बाजार के लिए। तो चलिए फटाफट से सामान सब निकालते हैं और चलते हैं बाजार। और हम लोग का टकलू महाराज हाय करो। तो गाइस बाजार उजार घूमने के बाद में अभी आ गए थे घर, और भाई ने कॉल कर दिया, इधर वो लोग का भैंस गिर गया है गड्ढा में, देख सकते हैं। तो इसको उठाना पड़ेगा अभी, तो रस्सी उसी लाना पड़ेगा, कुछ लकड़ी उकड़ी के सहारे उठाना पड़ेगा। शायद कैसा हुआ है पता नहीं, तो देखते हैं उठा सकते हैं कि नहीं। घर जाकर फिर अभी वापस आ गए हैं, तो चलिए उठाते हैं फिलहाल, देखते हैं उठा सकते हैं कि नहीं। अभी तो 3 ही आदमी हैं। तो भाई सब अभी आ रहे हैं रस्सी उसी लेके, देखते हैं फंसाते हैं, उठाते हैं, सकते हैं कि नहीं सकते हैं। फंसाना है उसको पूछो, कैसा फंसा के आप लोग कमेंट कीजिए सकेंगे कि नहीं। सो गाइस अभी हम लोग भैंस को उठा दिए और हम लोग चले आए घर। वो भाई लोग बड़ा परेशान था यार। तो चलिए आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, उम्मीद करते हैं कि अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, बाय बाय।